कसम से भाई 135 134 चल रही है ना। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दी चैनल। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप के सारे भाई अच्छे होंगे एंड अपने अपने घर पे सब भाई मस्त एंजॉय कर रहे होंगे। सो गाइस, आज के ब्लॉग की शुरुआत भाई देखो कहाँ से हो रही है ना। ये रोड आपने पहले देख रखा होगा। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत भाई यहीं से हो रही है ना। और भाई अपनी बाइक के अंदर लगा हुआ है एकरा का लाउड एग्जॉस्ट है ना। तो मैं आप लोगों के लिए सिर्फ भाई इसलिए ब्लॉग निकाल रहा हूँ कि एकरा का जो एग्जॉस्ट है ना भाई 100+ बाइक चलती है तो कैसा साउंड देता है ना। तो उसी के लिए मैं शूट कर रहा हूँ। बाकी भाई आप ब्लॉग में लास्ट तक बने रहे हैं ना, आप सबको मालूम पड़ जाएगा भाई कितना खतरनाक साउंड देती है बाइक है ना। अब ये रोड आगे खाली मिलेगा ना तो मैं आगे खींचूंगा बाइक को है ना, तब बताऊंगा भाई एकरा का एग्जॉस्ट है जो कितना लाउड होता है ना और कैसा साउंड निकालता है भाई। भाई कसम से ये तो यार पटाखे भी निकालता है भाई। मैंने ना एकरा का एक और वो डाला हुआ है व्लॉग है ना। मतलब इस व्लॉग से पहले जो व्लॉग आया था ना भाई, रेड कलर की V4 थी अपने अजरू भाई की, उस पे मैंने व्लॉग शूट किया है ना। तो आपने वो व्लॉग चेकआउट कर लिया होगा भाई। उसके बाद भाई अब मैं अपनी बाइक का एक जोर से जो उसको लेकर आया हूँ है ना, उसके साथ व्लॉग निकाल रहा हूँ। तो आप कमेंट करके बताना भाई वो लाउड था या ये लाउड है। और दूसरी बात मैं आपको बताऊँ, पता है मैंने क्या चीज़ नोटिस की थी उसके अंदर? भाई मैंने नोटिस किया था, मतलब जैसे बाइक फुल थ्रोटल खींचते हैं ना बाइक को है ना, और तीसरा गियर कंप्लीट हो जाता है ना, कंप्लीट से अवर हो जाता है ना, तो भाई जब चौथा गियर लेने को बोलती है ना तो चौथा गियर देते हैं ना, तो वो क्विक शिफ्टर के बिना नहीं होता है भाई है ना। अपनी बाइक में तो ऐसा है क्विक शिफ्टर है ना, तो आप तो ऐसे ही बिना क्लीच दाबे गियर लगा दोगे, उसमें नहीं होता है भाई, उसमें नहीं लगाया जाता है ना। तो इस वजह से वो बाइक भाई पटाखे भी नहीं निकाल रही थी है ना। और एक जोश तो भाई उसका लाउड था बट वो पटाखे नहीं छोड़ रही थी। अब मैं आपको बताऊं मेरी जो बाइक है ना भाई, विदाउट क्लच के जब मैं इसमें गियर देता हूँ ना, इतना भयंकर पटाखा छोड़ती है भाई, इतनी भयंकर आवाज़ निकालती है, बस मैं आपको क्या बताऊं भाई, बहुत लाउड है कसम से। मैं अभी इसको खींच के ला रहा हूँ भाई 6 किलोमीटर पहले से है ना। मैं अभी गाँव से आ रहा हूँ भाई, तो मैं अलवर की साइड जा रहा हूँ, ठीक है, वहाँ एक काम है भाई, तो अपने को वो काम पूरा करना है ना। वैसे तो भाई मैंने ना इस रोड के व्लॉग निकाल रखे हैं, बट मैं सोच रहा हूँ भाई आप लोगों के लिए एकरा का एक जो उसके साथ भाई एक और व्लॉग निकाला जाए। बस आप लास्ट तक वीडियो में बने रहना भाई, एंजॉय करना, कमेंट करके बताना भाई V4 का एग्जॉस्ट लाउड था या अपनी लाडो का एग्जॉस्ट लाउड है ना, कमेंट करके बताना। बाकी भाई मुझे तो लग रहा है कि मेरी बाइक का जो एग्जॉस्ट है ना वो लाउड होगा है ना। और ये भी कमेंट कर देना भाई आजकल आपको ना अपने व्लॉग कैसे लग रहे हैं ना। ऑफ रोडिंग का जो व्लॉग था भाई उस पर आपने खूब ढेर सारा प्यार दिखाया भाई, बस आप लोग ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखो भाई, आपके प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत है ना। तो भाई उस व्लॉग पे जाके प्यार दिखाओ जिन भाइयों ने नहीं देखा है ना। और यूट्यूब अपना बाइकर्स असलम के नाम से है ना, फेसबुक की आईडी है जो अपनी इंस्टा आईडी है जो राइडर असलम के नाम से, और दूसरी जो फेसबुक आईडी है एक आईडी बाइकर्स असलम के नाम से है ना। तो भाई आप जाके सर्च मार लेना है ना, और वहाँ आपको रील्स वगैरह देखने को मिल जाएंगी। अगर आप व्लॉग देखना चाहते हो तो भाई यूट्यूब पे जाके देख सकते हो। तो चलो अभी खाली रोड आ गया, बाइक को खींचते हैं। ये देखो भाई पटाखे मारेंगे। ओ भाई क्या पटाखे छोड़ रही है कसम से। शिफ्टिंग में कैसे निकाल रही है पटाखे है ना। मैं आपको डाउन दे के दिखाता हूँ, देखो नोटिस करना, ये लगा डाउन, एक ये लगा, ये देखो भाई। भाई क्विक शिफ्टर की तो बात ही हो रहा है कसम से। बस 155 सीसी में ना यही फील होता है भाई कि आपको क्विक शिफ्टर दे दिया है ना 155 सीसी की बाइक में। और क्विक शिफ्टर के तो मजे ही हो रहे हैं कसम से भाई, डाउन शिफ्टिंग बिल्कुल इजी हो जाती है।
भाई मैं बोल रहा हूँ है ना, अपना जो माइक है ना वो बोया का है, तो भाई अपनी जो आवाज़ है ना उसको कम नोट कर रहा होगा, तो भाई आप ऐसे एडजस्ट कर लेना है ना। ओ भाई बाकी आप साउंड चेक करो बाइक का। भाई साउंड के साथ जब R15 निकल के जाती है ना तो भाई एक अलग ही मज़ा आता है ना। सब सोचते हैं भाई कौन सी सुपर बाइक जा रही है, सब देखते हैं कसम से भाई। ये देखो तुम पटाखे, इसकी तो बात ही हो रही भाई। ओ भाई कितना लाउड है यार, ये बहुत लाउड है एग्जॉस्ट है सच में भाई। भाई विदाउट एग्जॉस्ट के तो मजे नहीं आते थे बाइक चलाने में, बट भाई अभी तो बहुत मजा आ रहा है कसम से बाइक को चलाने में। यार इस गाड़ी के अंदर से पानी की बूंदें आ रही हैं भाई, कीचड़ हो रही है ना रास्ते में है ना, तो इसके जो टायर है ना भाई पूरे गंदे हो गए होंगे वो पानी में, इसलिए कीचड़ उछट आ रही है। तो अपन बाइक को पीछे रखते हैं है ना, या फिर इससे आगे निकालते हैं। अभी तो पीछे ही रखेंगे, छोड़ो। भाई अपनी बाइक के कौन सेट है ना, जो हैंडल कौन सेट होते हैं जो है ना वो ख़त्म है भाई। जैसे बाइक के ब्रेक लगते हैं ना अगले वाले है ना, तो भाई हैंडल भी अपना कट कट की सी आवाज़ आती है इसके अंदर से, तो वो अपने को डलवाने पड़ेंगे भाई, वो 1000 रुपये के डल जाते हैं ना। अभी थोड़ा पैसों का प्रॉब्लम है भाई, बस आप पैसों का एडजस्ट करा दो फिर अपन देख लेंगे है ना भाई। बस प्यार बनाए रखो यार, और अपनी फेसबुक की जो आईडी है ना दोनों माइनस चल रही है भाई है ना, तो वहाँ पे जाके आप प्यार दिखा दो। बस आपके प्यार की ज़रूरत है ना, जैसे ही भाई आपका प्यार देखने को मिलेगा ना बस अपन गरीबी से बाहर निकल जाएंगे। थोड़ा सा प्यार दिखा दो बस, थोड़ा सा। काफ़ी दिन हो गए भाई मोटो व्लॉगिंग करना या फिर व्लॉगिंग करना, या मैं आपको कहूँ राइडर्स बनना भाई इजी नहीं होता है ना, अपने को इजी लगता है। मिडिल क्लास फैमिली से एक बंदा निकलता है ना भाई, तो भाई बहुत कुछ देखने को मिलता है, बहुत कुछ सुनने को मिलता है। मुझे पता है भाई मेरे घर वाले मुझसे क्या बोलते हैं ना, और गांव वाले क्या बोलते हैं भाई, सबकी सुननी पड़ती है। बट तुम्हारे भाई ने कभी हार नहीं मानी, और ना ही तुम्हारा भाई कभी हार मानेगा है ना। उनको दिखलाएगा भाई कि एक गरीब फैमिली का बंदा भी कुछ कर सकता है। दिखाएंगे भाई कि एक गरीब फैमिली का बंदा क्या कर सकता है ना। बट अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है, बस आप सपोर्ट कर दो भाई है ना। जैसे ही आपका सपोर्ट मिलेगा ना सबको लगेगा भाई हाँ बंदा कुछ कर रहा है। और भाई आप एक चीज़ बताओ, जिस चीज़ के ऊपर आप लोगों ने इतना पैसा खर्च कर दिया हो भाई, आप उसको इजीली कैसे छोड़ सकते हो। 3 लाख की बाइक ले ली भाई है ना, घर में कुछ नहीं था जिस टाइम बाइक ली थी भाई, ठीक है। मोटो व्लॉगिंग सेटअप ले लिया 50,000 प्लस का है ना भाई। बाकी जिस दिन से बाइक लिए 2.5 से 3 लाख का पेट्रोल फूंक दिया है, ठीक है, यूट्यूब इंस्टा फेसबुक के चक्कर में। तो मैं उसको कैसे छोड़ सकता हूँ आप बताओ। नहीं छोड़ सकता ना भाई, बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकता हूँ, क्योंकि भाई वो तो मेरा काम है ना, मेरी मेहनत है, तो मैं उसको करता रहूँगा। यार लेडीज़ आ जाती है ना ब्लॉग में तो भाई दिक्कत होती है, तो मैं बाइक को आगे निकालता हूँ। भाई हाईवे पे आ चुके हैं अपन फाइनली। आप बस भाई इंजॉय करो है ना।
कसम से भाई 135 134 चल रही है ना। ये देखो भाई साउंड बाइक जो निकाल दिया ना भाई, उसके तो अलग ही मजे हैं। बैक फायर सुनो तुम, 1 2 ओ भाई मौसम अच्छा हो रहा है यार। और भाई सच बताऊँ ना तो यही टाइम है मोटो ब्लॉगिंग करने का, है ना। इस टाइम भाई आप निकल जाओ कहीं भी बाइक्स लेके ना, अलग ही फील आता है। एक तो मॉर्निंग टाइम और दूसरा भाई इस टाइम, है ना। चलो भाई शुक्र है ना, फाटक तो खुला हुआ है अभी। यार ये सबसे बड़ी कमी है हमारे यहाँ पे ना भाई, ये फाटक लग जाता है ना तब भाई बहुत दिक्कत होती है यहाँ से निकलने में, है ना। ट्रैफिक को पार करना बहुत मुश्किल होता है भाई, इजी नहीं होता है। क्योंकि यार रास्ते में ना कभी बाइक्स वाला आगे घुसा देता है, कभी कार्स वाला। चलो दीदी थोड़ा थ्रोटल खींच लो बाइक का, सॉरी स्कूटी का। अरे यार दीदी को चलानी नहीं आती स्कूटी, अभी मैं बताता हूँ उनको कैसे चलती है स्कूटी। देखो ऐसे चलती है भाई, ये है देखो। ऐसे चलाओ दीदी, क्या चला रही हो तुम। चेक आउट गाइस, साउंड चेक करो भाई। तुम्हारे भाई की बाइक का साउंड ही नेक्स्ट लेवल है यार। वाह
नेक्स्ट लेवल साउंड है भाई। तबाही राइड हो गई भाई, तबाही राइड। चलो भाई फाइनली पहुंच चुके हैं अपन मंजिल पे, है ना। और भाई मैं अभी रुकूंगा बगड़ तिराया, है ना। तो भाई कमेंट करके बताना बाइक का साउंड आपको कैसा लगा, है ना। आज भाई तगड़ी राइड दिखा दी कसम से आपको, है ना। कमेंट कर देना भाई साउंड कैसा लगा, राइड कैसी लगी, है ना। आई होप भाई अच्छा लगा होगा, है ना। अच्छा लगा हो तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, है ना। मिलते हैं फिर दूसरी वीडियो में, है ना। तब तक के लिए गाइस सेफ राइड करो, बी सेफ, राइड सेफ, लव यू एवरीवन, बाय।